हेलो गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में मिस्टर इंडियन स्टार पर। दोस्तों आज हमारे तरफ एक नई एक्सपेरिमेंट की वीडियो लेकर आया हूँ। बहुत दिनों बाद हमने फिर वापस नई वीडियो लेकर आया हूँ क्योंकि टाइम नहीं मिला है, इसलिए वीडियो नहीं लेकर आया। आज हमारे पास कुछ नया जमा करेंगे। आज हमारे पास है स्क्रीन टच फोन और उसको फोड़ेंगे पटाखे के साथ। और वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये है हमारे पास मोबाइल और ये हमारे पास पटाखे। तो इसको इसके साथ चिपकाता हूँ टेप से, फिर फोन को ब्लास्ट करूँ। आप देख सकते हो सामने होने जा रहा है धमाका। कैमरा तो पास से जाके दिखा। कन्नम दिखा दो पटाखा टेप लगाते। बस अल मार जा रहा दिखा दो। मैं निकाल लो। हां तो गाइस देख सकते हो सामने होने जा रहा है धमाका। आज का व्लॉग कैसा लगा आप कमेंट कर देना। और आज आपके भाई का नंबर आ गया वीडियो शूट करने के अंदर। तो देख सकते हो वीडियो शूट कर रहा हूं और सामने चल रही है एक्सपेरिमेंट की वीडियो। तो देख सकते हो ये भाई पटाखे लगा रहा है दोनों मोबाइल के साइड में और फिर करने वाले मोबाइल से धमाका। सब पटाखे लगा दिए और वो करते ब्लास्ट। हाँ दोस्तों वीडियो आपने देखा, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें और बहुत बुरी तरह से हाथ हो चुका है। बैटरी पूरी हो गई है और आप देख सकते हो फोन का ये हाल हो गया है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों ऐसा आप घर पे ट्राई करने की कोशिश नहीं करें क्योंकि वीडियो बहुत ही खतरनाक है और आपके लिए हानिकारक